नानक मनु प्रगास गुरु रूप सत्संगत जीओ वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह। बहुत डूंगा ते बहुत विशाल सागर ते इस सागर नू लहरां अपने जोर दे नाल अलोप कर देंदियां ने ते उसे तरह सूरज दियां किरणां बहुत विशाल ते सूरज नू भी ढक देना ये बहुत बड़ी ताकत है, पर बदल सूरज नू भी ढक देंदे ने ते सागर नू लहरां ढक देंदियां ने लहर। जदों असीं दूर तो देखदे हां कह देंदे हां लहरां बेशुमार हन बेशुमार, ते मनुख ए नहीं कहंदा कि सागर तो डर लग रहा है, मनुख कहंदा लहरां तो डर लग रहा है। लहरां मनुख कहंदा है बदल कितने ताकतवर ने ते सूरज भी दिसना बंद हो गया। सूरज मैं अर्ज करा हर एक मनुख दे घाट विच विशाल सागर भी है ते विशाल सूरज भी है, पर इस विशाल सागर नू कौन ढक देंदा है? माया। माया जे गहरे तल ते वेखीए ता सागर दे विच्चों पैदा हुई लहर ओ भी सागर दा ही रूप है, सागर दा ही हिस्सा है, ते उसे तरह माया भी परमात्मा दी बनाई हुई है, क्योंकि माया परमात्मा तो वख नहीं है, उसे दा एक हिस्सा है, उसे दा हिस्सा है। जदों लहर शांत होंदी है फिर सागर ही सागर दिसदा है, जदों बदल एक तरफ हो गया फिर सूरज दी किरण जमीन ते पै रही है, जदों हिरदे रूपी सागर दे विचों माया रूपी लहर खत्म हो गई फिर हर तरफ निरंकार ही निरंकार दिस रहा है, हर तरफ हर तरफ। पर ये जो लहर है ये सागर नू देखण विच बंधन है, रुकावट है। जो बदल ने सूरज नू देखण विच बहुत वड्डी रुकावट है, बंधन है, ते उसे तरह जिहड़ी माया है वो बहुत वड्डी रुकावट है परमात्मा नू देखण विच, बहुत वड्डी रुकावट है, बहुत वड्डी। फिर माया दा एक रूप नहीं है, अनंत रूप अन माया दे, अनंत रूप। ते धन गुरु ग्रंथ साहिब दे बोल हन के माया ओ है जेदे करके रब विसर जावे, हरि विसर जावे माया। जेकर मैं आप जी नूं अर्ज करा जिस घर दे विच धन गुरु नानक साहिब दा आगमन होया, पिता मेहता कालू ते गुरदेव माता माता तृप्ता जी, ते जदों तक माया दा प्रभाव सी उदों तक जगत गुरु बाबा नूं अपना बेटा ही समझदे रहे, बेटा है। ते कई दफा तां गिला शिकवा भी करनी कि विद्वाना ने तो कह दिता सी ये बहुत वड्डा पुरश होवेगा, बहुत वड्डा परमात्मा दी रहमतां प्राप्त करके आया, बहुत वड्डा रैबर पुरश है,
ਪਰ ਦੇਖਣ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਨੁਕਸਾਨ ਹੀ ਨੁਕਸਾਨ, ਹਰ ਰੋਜ਼। ਪਿਤਾ ਦੀ ਆਪਣੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਹੈ, ਮਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਹੈ, ਪਰ ਜੇਕਰ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ 5 ਸਾਲ ਵੱਡੀ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਭੈਣ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ, ਉਹਦੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਵੱਖਰੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਵੱਖਰੀ। ਭਾਵੇਂ 5 ਸਾਲ ਵੱਡੀ ਹੈ, ਪਿਤਾ ਦੀ ਉਮਰ ਕਿਤਨੀ ਹੈ, ਮਾਂ ਦੀ ਉਮਰ ਕਿਤਨੀ ਹੈ, ਪਰ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ, ਬੇਬੇ ਦਾ ਭਾਵ ਭੈਣ। ਤੇ ਮਹਾਨ ਕੋਸ਼ ਦੇ ਲਿਖਾਰੀ ਨੇ ਬੇਬੇ ਦਾ ਭਾਵ ਮਾਂ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਭੈਣ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਮਾਂ ਵਾਂਗੂ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਨਮ ਤੋਂ ਹੀ ਪਛਾਣ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਜਨਮ ਤੋਂ ਹੀ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਪਿਤਾ ਮਹਿਤਾ ਕਾਲੂ ਨੇ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਤੇ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਜਾਣਾ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਜਗਤ ਦਾ ਪੀਰ ਵੀ ਹੈ, ਜਗਤ ਦਾ ਪੀਰ ਵੀ ਹੈ। ਤੋ ਇਤਿਹਾਸ ਲਿਖਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਮਤ ਨੂੰ ਧਾਰਨ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਪਹਿਲੀ ਬੀਬੀ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਹੈ, ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਜਿਸਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪਛਾਣਿਆ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਮਤ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ, ਸਿੱਖੀ ਧਾਰਨ ਕੀਤੀ। ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਦਾ ਜਨਮ 1464 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਭਾਵ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ 5 ਸਾਲ ਵੱਡੀ ਸੀ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ 1469 ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਤੇ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਦਾ ਜਨਮ 1464 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ। ਚਾਹਲ ਪਿੰਡ ਹੈ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਜੋ ਨਾਨਾ ਜੀ ਸਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਰਾਮਾ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਨਾਨੀ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਬੇਰਾਈ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਮਾਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਜੀ। ਤੇ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਜੋ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਉਹ ਨਾਨਕੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ, ਨਾਨਕੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਨਾਨਾ ਜੀ ਨੇ ਇਤਨਾ ਪਿਆਰ ਦੇਣਾ, ਨਾਨੀ ਜੀ ਨੇ ਇਤਨਾ ਪਿਆਰ ਦੇਣਾ, ਮਾਮਾ ਜੀ ਨੇ ਇਤਨਾ ਪ੍ਰੇਮ ਦੇਣਾ ਕਿ ਇਸ ਬੱਚੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਪੈ ਗਿਆ ਨਾਨਕਿਆ, ਨਾਨਕੀ। ਭਾਓ ਨਾਨਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਮ ਹੋਇਆ, ਨਾਨਕੀ ਨਾਮ ਪੈ ਗਿਆ। ਤੋ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਦੀ ਜਦੋਂ ਉਮਰ 11 ਸਾਲ ਹੋਈ ਉਦੋਂ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋਇਆ, ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਹੋਇਆ ਜੈਰਾਮ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਹ ਜੈਰਾਮ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਜੋ ਕੰਮ ਸੀ ਖੇਤਾਂ ਦੀ, ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੀ ਪੈਮਾਇਸ਼ ਕਰਨੀ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਤਲਵੰਡੀ ਆਉਣਾ ਜੈਰਾਮ ਜੀ ਨੇ ਪੈਮਾਇਸ਼ ਕਰਨ ਲਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਿਤਾ ਕਾਲੂ ਵੀ ਪਟਵਾਰੀ ਸਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕੰਮ ਸੀ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦਾ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਜੈਰਾਮ ਜੀ ਨੇ ਤਲਵੰਡੀ ਆਉਣਾ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਐਸਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਰਾਏ ਬੁਲਾਰ ਜੀ ਨੇ ਹੀ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕੀਤਾ, ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਾਇਆ ਰਾਏ ਬੁਲਾਰ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਏ ਬੁਲਾਰ ਜੀ ਤੇ ਦੂਜੀ ਤਰਫ ਦੌਲਤ ਖਾਂ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਲੱਗਦੇ ਸੀ। ਔਰ ਇਤਿਹਾਸ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਵੀ ਜੀਜਾ ਤੇ ਸਾਲੇ ਦਾ ਸੀ। ਤੋ 11 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੈਰਾਮ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਲਤਾਨਪੁਰ ਵਿਖੇ। ਜਦੋਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਦੇ ਘਰ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ, ਵੱਡੀ ਹੈ 5 ਸਾਲ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੀ ਹੈ। ਤੋ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਜੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ,
एक रिश्ता होंदा है, पिता पिता है, मां मां है, ते पैण पैण है। जेकर पुत्र कितना भी रैबरी पुरुष होवे पर पिता उसनु मत्था नहीं टेकेगा, क्योंकि एक दफा जदों गुरु नानक साहिब नु मत्था टेकन की कोशिश की पिता ने मैता कालू ने, गुरु नानक साहब जी कहन लगे नहीं, इस तरह नहीं, एक मर्यादा है। क्योंकि पिता दे सामने तो उहदा बच्चा बच्चा ही है, भावें रैबरी पुरुष होवे, सत्कार करना वखरी गल है, पर आखिरी विच तां कह देने उसका बेटा है। तो जदों बेबे नानकी ने मत्था टेकिया, जगत गुरु बाबा कहंदे ने नहीं भैण जी, इस तरह नहीं, मत्था मैं टेकना है। बेबे नानकी ने प्रथम वार कह दिता फिर उत्थे कि नानक जी तू निरा वीर ही नहीं है मेरा, तू जगत दा पीर भी है। तू निरा वीर ही नहीं है मेरा, तू जगत दा पीर भी है, जगत दा पीर। हर थां ते पछाण लेना, हर थां ते यही गल करनी, तो रैबरी पुरुष है, रैबरी पुरुष। जदों मोदी खाने दी कार करदे ने, कार चलाउंदे ने, ता एक दिन बेबे नानक ही कहंदी है मेरे वीर नानक जी, मेरा तां जी करदा है कि थोड़े हत्थां चों मैं इस संसार दे कम ना करावां, मेरा तां जी करदा है। जगत गुरु बाबा कहंदे ने भैण जी, जे किरत कीती जावे इहदे नाल शरीर निर्मल होंदा है, शरीर शुद्ध होंदा है, मेहनत कीती जावे, किरत कीती जावे इहदे नाल शरीर भी तंदुरुस्त होंदा है, शरीर भी शुद्ध होंदा है, इस करके तू फिक्र ना कर, तू फिक्र ना कर। हुण हैरानगी दी गल देखना, जयराम जी जो बेबे नानकी दे पति हैं, एक दिन आके कहंदे ने बेबे नानकी जी तेरे भाग कितने उच्चे ने, कितने उच्चे ने तेरे भाग, कितने उच्चे ने कि तू धन गुरु नानक साहिब दी पैण है, कितने भाग चंगे ने तेरे। और गुरु नानक साहिब दी जो खुशबू है नाम दी, ओ तेरे विच भी मौजूद है, फिर उसके नाल मैं कितना खुशकिस्मत हाँ कि आप जी दे नाल मेरा रिश्ता होया है, आप जी दे नाल। ते ओ नाम दी कणी, ओ गुरु नानक साहिब दी रहमत दे नाल, ते तेरे सदके तेरे प्रेम करके ओ नाम दी कणी मेरे विच भी प्रवेश करेगी, ते संसार दी जिहड़ी पटकना है वह खत्म हो जाएगी, वह खत्म हो जाएगी। जदों धन गुरु नानक साहिब जी वेई नदी विच प्रवेश करदे ने, तां हर एक मनुख कहंदा है नानक जी डुब गए, डुब गए। जां फिर नानक जी किसे खाही खड्ड विच फस गए ने, हुण नानक जी दा आउणा बड़ा औखा, बड़ा मुश्किल है। ते बेबे नानक जी की कहंदी है कि मैनूं पक्का यकीन है कि गुरु नानक पातशाह मेरे वीर जी किते भी नहीं जा सकते, किते नहीं जा सकते, ते पानी उन्हां नूं डोब सके ऐसा हो ही नहीं सकता, किसे खाही खड्ड विच ओ फस जाण ऐसा हो ही नहीं सकता। जगत दी कोई ऐसी लहर नहीं जिहड़ी लहर मेरे वीर नूं डबो सकदी होवे, डबो सकदी। इतना निश्चा, इतना विश्वास, इतना भरोसा, इतना भरोसा। कहंदे ने समय दे मुताबिक जदों धन गुरु नानक साहिब दा व्याह होया, ते एक दिन ऐसा भी आ गया कि गुरु नानक साहिब दी जो सस सी, जिसका नाम सी चंदो राणी, तो एक दिन आके कुछ कह देंदी है बेबे नानकी नूं, आप जी दा वीर तां घर विच ही नहीं बैठदा, जो ग्रस्त जीवन है उसनों ठीक ढंग दे नाल नहीं निभा रहा। तो बेबे नानकी जी